बारिश बरसने के लिए तैयार थी। काली घटा ने आसमान को बादलों से ढक लिया था। देखने से लग रहा था कि बारिश जल्द होने वाली है। पौधे, जानवर सब बहुत खुश थे। आसमान पर तो कुछ और ही चल रहा था। बादलों पर नन्हे कतरे आपस में बातें कर रहे थे। नन्हे कतरे से बाकी कतरों ने कहा कि पहले तुम्हें जाना चाहिए, पहले तुम्हारी बारी है। लेकिन वो बहुत डर रहा था। बाकी कतरों ने उसे बहुत समझाया, लेकिन उसका कहना था कि वो ज़मीन पर गिरकर भाप की तरह उड़ जाएगा और वो ना तो खेतों को सैराब करने के लिए काफ़ी है और ना ही वो लोगों की प्यास बुझाने के लिए काफ़ी है। उनमें से एक कतरे ने कहा, जो बहुत ही दानिशमंद और बहादुर नज़र आ रहा था। उस कतरे ने कहा कि अब हलचल ये बंद करो और नीचे छलांग लगा दो, बरसना शुरू कर दो और इस ज़मीन पर एहसान करो। उसके बाद उसने छलांग लगा दी। गिर रहा था। चलती हुई हवा ने उसे कहा, ऐ प्यारे कतरे, तुम क्यों आंखों को बंद कर कर उतर रहे हो? आंखों को खोलो, ये दुनिया बहुत खूबसूरत है। नन्हे कतरे ने कतराते हुए अपनी आंखों को खोला और जब इसने उतना खूबसूरत मंजर देखा तो वो बहुत खुश हुआ। वो जैसे ही फूल के ऊपर गिरा, फूल ने उसको खुशामदीद कहा, उसने उसे शुक्रिया कहा और फिर आहिस्ता आहिस्ता बाकी के कतरे भी बरसात की शक्ल में बरसना शुरू हो गए। बारिश के बरसते ही हर चीज़ धुली धुली सी दिखाई देने लगी और सब लोग बहुत ही खुश हो गए और इंसान भी, जानवर, फूल, पौधे सब बहुत खुश हो गए। इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि सबसे पहला हिम्मत करने वाला बहादुर होता है। बाकी सब जो उसकी पैरवी करते हैं वो तो उसके साथ ही होते हैं। तो आप भी सबसे पहले हिम्मत करके बहादुर बन जाएं, ठीक है।